अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। सीजनिंग के लिए सबसे पहले मैं इस्तेमाल कर रही हूँ चिकन पाउडर 1 चाय की चम्मच, साथ ही इसमें जाएगा लहसुन का पाउडर 1 चाय की चम्मच, पेपरिका पाउडर 1 चाय की चम्मच और आखिर में जाएगा ऑरिगेनो 1 चाय की चम्मच। इसमें मैं नमक का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ क्योंकि चिकन पाउडर में ऑलरेडी नमक होता है। इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके एयर टाइट जार में बंद करके फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं या फिर खुश्क जगह पर स्टोर भी कर सकते हैं। आप इसे सीजनिंग के लिए चिप्स, पकोड़े, समोसे, रोल किसी भी चीज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं। उम्मीद है आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। अल्लाह हाफ़िज़।